हेलो दोस्तों, मैं प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने न्यू चैनल जीएस रिसर्च टीवी। इस चैनल में हम बात करेंगे साइंटिफिक रीजंस के बारे में, कौन सी चीज़ हमारी अर्थ के ऊपर, हमारे एनवायरनमेंट के ऊपर क्यों होती है, किस कारण होती है। तो जैसा कि आपने थंबनेल के ऊपर देखा है, उसी के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करने जा रहे हैं। हम यहाँ पर बात करेंगे खांसी क्यों होती है। वैसे तो खांसी होना एक बहुत ही आम समस्या है। यह बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक किसी को भी हो सकती है। मौसम में जरा से भी बदलाव के कारण खांसी की समस्या हो सकती है। लोगों को ये लगता है कि ये जो खांसी है ये कोई बीमारी है, लेकिन जी नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है। ये जो खांसी है ये कोई बीमारी नहीं, बल्कि ये एक सिम्टम है, ये एक संकेत है। हमारी बॉडी के अंदर होने वाली कोई भी डिजीज़ या कोई प्रॉब्लम, उसका संकेत हमें खांसी के थ्रू देखने को मिलता है। अब बात करते हैं कि ये जो खांसी है इसका कारण क्या हो सकता है, क्यों आखिर ये होती है। तो कोई भी अगर वायरल संक्रमण होता है उसके कारण खांसी होती है। सर्दी या फ्लू के कारण भी खांसी देखने को मिल सकती है। फिर बात आती है प्रदूषण और डस्ट पार्टिकल्स, इनके कारण भी ये जो खांसी है ये होती है। या जो लोग ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं, धूम्रपान करते हैं, उनको भी खांसी हो सकती है। इसके बाद बात आती है सेकंड क्वेश्चन कि एक होती है सूखी खांसी, तो उसका क्या कारण हो सकता है। नाक और गले में किसी भी बाहरी पदार्थ के कारण, जो कि एलर्जी का रूप ले लेती है, उससे भी खांसी देखने को मिलती है। फिर बात आती है प्रदूषण युक्त वातावरण में जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, उनसे भी खांसी देखने को मिल सकती है। और फिर बात आती है फेफड़ों का कैंसर होने पर सूखी खांसी देखने को मिल सकती है। तो इस तरह से आज की इस वीडियो में आपको कारण बताया है कि खांसी जो है वो किस कारण से हो सकती है। तो हम बोल सकते हैं कि खांसी होना कोई बीमारी नहीं, बल्कि ये एक सिम्टम है। लेकिन सिम्टम भी तब तक ही होगा जब तक ये थोड़े टाइम के लिए होगी। लेकिन अगर खांसी का टाइम जो है वो बढ़ जाता है, फिर ये बीमारी होगी, तब हमें इसे क्योर करना पड़ेगा। तो उम्मीद करती हूँ आज की इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए हेल्पफुल हो, बेनिफिशियल हो। अब हम मिलेंगे न्यू वीडियो में। सो स्टे ट्यून्ड एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो।